चाषी को डराइलाणी वर्षा भय। अमल समय पछुक पछ आसुची 3टी लघुचाप। मौसुमी राज्यरू विदाय नहीं सारी भी आहुरी सप्ताहे राज्य में वर्षा संभावना रही। आसंता 23 और 24 तारिख में दक्षिण बंगोपसागर आउ एक लघुचाप संभावना रही। एपटे बंगोपसागर सक्रिय सुदृश्य लघुचाप क्षेत्र पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिब। 24 घंटे उत्तर तमिलनाडु और दक्षिण आंध्र उपकूल में अवपातर रूप नेब। परवर्ती 24 घंटे यह पश्चिम उत्तर पश्चिम आड़क गति करी उत्तर तमिलनाडु पुडुचेरी और दक्षिण आंध्र प्रदेश उपकूल आड़क गति करिब एवं अधिक घनीभूत हेब। तेबे यह केते घनीभूत हेब और केउ रूप नेब से नहीं आईएमडी कौनसी स्पष्ट चित्र देनी। ब्यूरो रिपोर्ट आम टीवी।